तो अभी हम लोग धुआंधार रेस्टोरेंट में बैठे हुए हैं। ये यहाँ का एक ही मात्र रेस्टोरेंट है और यहाँ पे थोड़ा से कॉस्टली है, सारी चीज़ें खाने पीने की सारी चीज़ें आपको व्यवस्था मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पे कॉस्टली है। ज़्यादा कॉस्टली नहीं है, जैसे कि आलू पराठा है 80 रुपये प्लेट है और छोला भटूरा है 50 रुपीज़ है, डोसा है 50 रुपीज़ है, बाकी सारी चीज़ें हैं। तो अभी हम लोग आलू पराठा का एंजॉय करेंगे। आप जब आइए यहाँ का लुत्फ़ उठाइए। थोड़ा कॉस्टली है, लेकिन जब आप ट्रिप कर रहे हैं तो 19-20 होता रहता है। तो आपको दिखाते हैं यहाँ का आलू पराठा कैसा है, देख के ललचाइएगा मत। तो यहाँ का आलू पराठा आ गया है प्लेट में, आप देख सकते हैं। ये है आलू पराठा, हम खा रहे हैं, बहुत अच्छा है। लेकिन खजुराहो में जो मिलता था उससे अच्छा नहीं है ये। खजुराहो में इससे ज़्यादा बेटर था। ये 80 रुपये पर प्लेट हुआ पड़ा है, 2 पराठा और यहाँ पे सॉस दिए हैं, टमाटो सॉस और चिली सॉस। अच्छा है, जैसे यहाँ पे एक ही रेस्टोरेंट है तो उस हिसाब से थोड़ा कॉस्टली है, लेकिन सही है। तो वेलकम फ्रेंड्स, तो अभी हम आ गए हैं यहाँ पे रोपवे, नर्मदा रोपवे पर, जहाँ पर ये मुझे नर्मदा नदी के उस पार ले जाएंगे रोपवे के द्वारा। तो अभी हम चलते हैं, आपको रोपवे का दिखाते हैं। आप देख लीजिए रोपवे का ये गेट है। सुबह 10:30 से शाम 6 बजे तक है और 3 वर्ष के ऊपर के जो बच्चे हैं उनको उनका पूरा टिकट लगेगा। शाम को ये 6 बजे के बाद बंद हो जाता है। यहाँ पे चलते हैं, ये रोपवे टिकट काउंटर है। यहाँ पर टिकट चार्ज जो है अप डाउन दोनों ना, यहाँ पे 3 लोग हैं और 285 रुपये लगा हुआ है अप डाउन दोनों लोगों का। यहाँ पे हम चलते हैं, आपको रोपवे का व्यू दिखाते हैं, कितना अच्छा है। के अंदर आ गए हैं, और काफ़ी ज़्यादा ये बहुत ही अच्छा नज़ारा है। आप पीछे का सीन देखिए। ये देखो, ये बैठ गए अंदर, काफ़ी अच्छा है। उस पार नदी, उस पार। अब देखिए ये धुआंधार वाटरफॉल आ गया है।